दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आशु नेगी। अभी मैं मौजूद हूं नागेश्वर महादेव में, जो कि उत्तराखंड के एक चमोली डिस्ट्रिक्ट के एक छोटे से गांव से खंदरी गांव है हमारा, जहां से एक नागेश्वर महादेव है। ये मंदिर है। जग यहाँ पे भगवान भोले शंकर जी ने तपस्या करी थी। तो ये सुंदर सा है और ये चारों तालाब के बीच में घिरा हुआ एक मंदिर है। इसमें कुछ रहस्य चीज़ छुपी है और ये चारों पहाड़ों के बीच में है और सामने देख सकते हैं पूरा कोहरा लगा है। और यहाँ पे आयोजित किया जाता है भंडारा। यहाँ पे हर साल यहाँ पे भंडारा होता, विशाल भंडारा होता है यहाँ पे नागेश्वर महादेव में। तो यहाँ पे नाग, इतने सारा नाग है यहाँ पे, जिसे सांप बोलते हैं। तो बहुत सारा सांप है यहाँ पे। तो ये हमारा पानी का, यहाँ पे पानी का धारा है, जो स्रोत है इनके पीछे एक स्रोत है।